यार ये देखो कितनी बढ़िया ग्राइंडिंग की गई है तेरा कार में, तो देख ले ध्यान से। और हब भी बाहर निकलने का नाम नहीं ले रहा। ये डाकू मंगल सिंह है। तो दोस्तों ये ड्राइवर है और इसके टायर जो हैं साइड से घिस गए हैं और उन टायरों ने रकाबों को कतई चमका दिया है बिल्कुल। और ये देखो क्या पहचान है ये पहचान है डंडा उल्टा होने की। तो रकाबे को चमकाने के लिए इन्होंने 53,000 रुपये लगाए हैं।